so ladies and gentlemen, let's move ahead with the session for today. I would like to call upon stage Mr. Arun Malhotra from Cap Grow Capital on stage. एक बार जरा जोरदार तालियों के साथ स्वागत करते हैं. Yeah. Good evening, first of all. Thank you, everybody, for coming here. The topic which I have been given is about the noise in the market, the distortions in the market. I would come to later stage what we exactly do and how we filter out these noises in the market and have developed an investment strategy that helps generate returns. This is a picture we thought probably captures the uncertainty in the minds of the investors. And we all would have felt overwhelmed by the constant stream of information that keeps getting bombarded on us, whether it is WhatsApp, whether it is CNBC. And trust me, ये जो noises हैं, ये जो आवाज आती है, these actually confuse the minds. And they are actually a contradiction to जो हमारी एफिशिएंट मार्केट हाइपोथेसिस है कि सारी इंफॉर्मेशन मार्केट के प्राइस के अंदर है, बट फिर भी जो व्हाट्सएप पे मैसेज आता है या सीएनबीसी पे कुछ रूमर या कुछ आता है, उससे प्राइस डिस्टॉर्शंस होते हैं. what is noise in the market? I just tried to look upon, और गूगल में जो मुझे डेफिनेशन मिली वो ये मिली कि it confuses the mind. This is very important. And it deceives the genuine underlying trends. जो एक्चुअल ट्रेंड्स हैं, नॉइज उससे हटके होती है हमेशा, और एक नॉर्मल इन्वेस्टमेंट डिसीजन मेकिंग को कंफ्यूज करती है. एंड आई हैव umpteen examples in my more than 30 years of experience. So information overload है, at least I have known investors जिनके 10-10 स्टॉक इन्वेस्टमेंट ग्रुप्स होते हैं, जिसमें एक में कह रहे हैं बाय, दूसरे में कह रहे हैं सेल, तो उनको नहीं पता बाय करना है सेल करना है. एंड रूमर्स हैं, हर्ड मेंटेलिटी है, देयर आर लॉट ऑफ बायसेस व्हिच कम इनटू आवर माइंड. एंड मोस्ट ऑफ द रिटेल इन्वेस्टर्स स्पेशली, दे रिएक्ट इम्पल्सिवली. अभी आया, अभी खरीदेंगे. और मेरी ये ऑब्जर्वेशन है, एंड आई थिंक सेबी हैज आल्सो कम आउट विद गाइडलाइंस, कि जब कोई सीएनबीसी में स्टॉक आता है, विद इन नेक्स्ट 5 मिनट स्टॉक प्राइस ऊपर चले जाता, लोग खरीदते हैं. व्हाट्सएप ग्रुप पे आया, हर्ड मेंटेलिटी, दिस इज व्हाट. एंड ऑल दिस chaos, I would call it, leads to financial losses and loss of credibility. ये ह्यूमन माइंड है हमारा. देयर आर सो मेनी डिस्ट्रैक्शंस दैट इंपैक्ट आवर डिसीजन मेकिंग. कंफर्मेशन बायस, कुछ खरीदा हुआ है, किसी और ने बोला, लगता है कंफर्म हो गया हमारा आइडिया, जबकि रिसर्च ना उसने करी है ना आपने करी है. अवेलेबिलिटी बायस, जो इंफॉर्मेशन अवेलेबल होगी उसी पे एक्ट कर लेंगे, जो व्हाट्सएप पे आया उसी पे एक्ट किया. उस सेक्टर में कौन सा स्टॉक बढ़िया है, कौन सी मैनेजमेंट अच्छी है, नोबडी बॉदर्स टू केयर. हर्ड मेंटेलिटी, एंकरिंग बायस, किसी और ने खरीदा, दोस्त ने खरीदा, हम भी ले लेंगे, पैसा बनेगा. उसने, अच्छा एक और चीज, उसने जो पहले वाला बताया था दैट वेंट 10x, सो दिस टाइम ही इज टेलिंग आई हैव टू बाय इट. सो दीज आर ऑल बायसेस, डिस्टॉर्शंस, लॉस एवर्जन. एंड आई वुड यहां पर मैं थोड़ा कहना चाहूंगा, बहुत सारे इन्वेस्टर्स ऐसा सोचते हैं कि अगर मैंने स्टॉक खरीदा और अगर बेचा नहीं है तो मेरा लॉस नहीं हुआ है. दिस इज नॉट ट्रू. सो लॉस हो चुका है, मार्क टू मार्केट हो चुका है. दिस इज जस्ट अ बायस इन द माइंड. एंड व्हाट इज द रेमेडी? ऑल दिस, ये सब, वी कॉल इट इन मैथमेटिकल टर्म्स सब ऑप्टिमल डिसीजन मेकिंग. एंड व्हाट इज द रेमेडी? क्या इसका सोल्यूशन क्या है? क्या व्हाट्सएप मैसेजेस बंद कर दें? क्या सीएनबीसी देखना बंद कर दें? दिस रेमेडी इज स्ट्रॉन्ग रिसर्च प्रोसेसेस, फिल्टर द इंफॉर्मेशन. और ये जो बिहेवियरल बायसेस हैं, जो हम सबके हैं, किसी के थोड़े हैं, किसी के ज्यादा हैं, जो इमोशनली हम कई बार डिसीजन ले लेते हैं, वी हैव टू रेस्ट्रिक्ट. वी बेसिकली हैव टू बेस अवर इन्वेस्टमेंट डिसीजंस ऑन रिसर्च, एनालिसिस, फैक्ट्स, फिगर्स.
डिसिप्लिन, पेशेंट एंड इन डेप्थ एनालिसिस, ऑल थ्री वर्क टुगेदर। कई बार क्या होता है, कोई न्यूज आई, कंपनी का 10, 12, 15, 20% स्टॉक प्राइस नीचे आ गया। कैन वी एवर इमेजिन कि एक कंपनी का बिजनेस 20% एक दिन में, एक घंटे में चेंज हो सकता है? वैल्यू, प्राइस चेंज हुआ है, आई एग्री, मार्केट वैल्यू हैज चेंज। There was a sell report on a big short selling report by one of the US investors on one of the Indian large groups. The stock prices went down by more than 50%. या तो पहले वाला प्राइस गलत था, या जो 50% प्राइस नीचे आ गया है। 50% एक बिजनेस की वैल्यू जो 20 साल में उन्होंने जनरेट करी है। True, right? I am not going to get into all that. I am just trying to give you an example. Similarly, कोविड में चीजें 60% डाउन आ गई थी। क्या कोविड एक ऐसा इन्फेक्शन, कोई ऐसा आएगा जो किसी एंटरप्रेन्योर ने 60 साल में बिजनेस बनाया है या वैल्यू क्रिएट करी है, वो 60% डाउन आ जाएगी? Is that a threat? Is that a fear? Or is that an opportunity? That is for all of us to decide, and hence we have to filter all this noise and decide. And this is what filtration technique, what we use at CapGrow. What we do is we would apply filters. जो कंपनी, अगर सचिन तेंदुलकर है, उसका ये ट्रैक रिकॉर्ड है, ये कंसिस्टेंसी है, उसने इतने सालों में आरओई बनाई है, उसकी मैनेजमेंट अच्छी है, रोस अच्छी है, पूरा टैक्स पे करता है, तो आगे चल के भी देयर इज अ वेरी हाई प्रोबेबिलिटी दैट द कंपनी विल डेफिनेटली डू वेल। And we keep also evaluating external factors. So from maybe 1,000 companies, we come to 500, applying filters, 300, 200, and finally 50 set of companies which we think are investable. What we do at CapGrow is very unique, very differentiated. There are very few players in the market do it. And that is special situation investing. स्पेशल सिचुएशन इन्वेस्टिंग से हम क्या करते हैं, जो मार्केट में नॉइज है, जो मैंने बोला नॉइज जो डिस्टॉर्ट करती है हमारे डिसीजन मेकिंग को, उसको वो हटा के इट हेल्प्स इन क्लैरिटी कि ये कंपनी क्या करती है, हमारा रिटर्न कैसे बनेगा, क्या रोड मैप होगा, और उस रोड मैप पे ये नहीं कि 5 साल में ये कंपनी यहां हो जाएगी, उस 5 साल में क्या माइलस्टोन्स होंगे आपको। सी, लॉन्ग टर्म इज बेसिकली एन एग्रीगेट ऑफ स्मॉल स्टेप्स। 5 साल में कंपनी 20 टाइम हो जाएगी, अरे भाई 6 महीने में क्या करेगी, 2 साल में क्या माइलस्टोन्स होंगे, वो सब हमें मॉनिटर करने हैं। सो वी क्रिएट अ कंप्लीट रोड मैप ऑफ हाउ द कंपनी विल डू every 3 months, 6 months, 1 year, and then it can only be a multi-bagger. So special situation investment involves, I would try to read it slowly, specific structural, I underline this word, structural, non-operational, again underline this word, non-operational event that affects the value of the firm or securities. ये कंपनी की लाइफ में एक ऐसा इवेंट है, जैसे हमारे सब में 12th होता है, ग्रेजुएशन होता है, देन मैरिज होती है, या समथिंग होता है, ये एक ऐसा इवेंट है दैट विल ट्रांसफॉर्म द कंपनी। या तो कंपनी की बैलेंस शीट चेंज करेगा, उसका अर्निंग प्रोफाइल चेंज करेगा, बट वहां से इन्फ्लेक्शन पॉइंट आके वो कंपनी का, दिस इज जैसे रिंकू सिंह ने 5 छक्के मारे लास्ट 5 बॉलों पर, उसका करियर चेंज हो गया। ये एक वैसा इवेंट कंपनी की लाइफ में है जिसको हम एनालाइज करते हैं और जिसको हम स्पेशल सिचुएशन इन्वेस्टिंग कहते हैं। ये रिस्ट्रक्चरिंग हो सकती है, ये मर्जर हो सकता है, ये डीमर्जर हो सकता है, ये बायबैक हो सकता है, ये टेक ओवर हो सकता है, ये डीलिस्टिंग हो सकती है, बट हमारा रिटर्न इन चीजों से बनता है। सो एज आई सेड, आईपीओ, ब्रोकन आईपीओस, ये ब्रोकन आईपीओस एक वर्ड है। एक आईपीओ आया, वो नो फूड प्लेटफॉर्म का आया, वो ऊपर गया, विद इन 1 ईयर 1/3 हो गया, डज दैट मेरिट अटेंशन? हमारी इस स्ट्रेटेजी के हिसाब से व्हेन इट बिकम्स 1/3 इट मेरिट्स अटेंशन। मैं ये नहीं कह रहा कि आप इन्वेस्टमेंट करिए, आंख मीचिए, प्राइस 1/3 हो गया, आप जाके ले लीजिए, यहां पर वैल्यू है। आप ऐसे 5 चीजें हैं, उसको इन्वेस्ट करिए, टाइम लग सकता है, कोई रिस्ट्रक्चरिंग है, कोई डेट के थ्रू रिस्ट्रक्चरिंग जा रहा है। आई विल गिव यू एन एग्जाम्पल फ्रॉम वन ऑफ आवर पोर्टफोलियोज। जब हमने खरीदा
वो कंपनी डेट पे डिफॉल्ट कर रही थी, उसकी ग्रुप कंपनी, एंड दैट स्टॉक इज 8x in the last 3 years, and it's one of the top companies. No sir, Eureka Forbes. So very niche, differentiated strategy, very lucrative and predictable क्यों कहा मैंने? हम कई बार पोर्टफोलियो में से एक कंपनी खरीदी हमने 68-69 रुपीज पे, 4 महीने में वो 85 रुपीज पे मेरा बायबैक है। ये आप इसको इक्विटी रिटर्न्स इन अ डेट काइंड ऑफ एन इंस्ट्रूमेंट कह सकते हैं, और मुझे मेरा एब्जॉर्प्शन रेशियो भी पता है। तो अब इसमें भी पैसा मैं नहीं लगाऊंगा तो किस चीज में लगाऊंगा? और इस टाइप की इन्वेस्टिंग स्पेशल सिचुएशन इन्वेस्टिंग एक्चुअली यूएस में 1/3 ऑफ द मार्केट है, ट्रिलियंस में, बट हमारे इंडिया में ये मार्केट अभी बहुत ही नेसेंट स्टेज पे है, एग्जिस्ट नहीं करती है, और इसमें रिस्क है ही नहीं। अब आप बताओ, अगर कंपनी ने खुद बायबैक दे रखा है तो उस स्ट्रेटेजी में रिस्क क्या है? देयर इज नो रिस्क एट ऑल। सो एंड अनदर पॉइंट इज, जो रिटर्न्स है वो कंपनी के ऑपरेशंस पे नहीं डिपेंड करते। मेरे को ये गेस नहीं करना कि ये रॉ मटेरियल का प्राइस केमिकल का कहां होगा, या डिमांड होगी कि नहीं होगी, या उसका जो शिप है वो डिले हो जाएगा और नेक्स्ट क्वार्टर में अर्निंग आएगी। मुझे सिर्फ उस इवेंट पे फोकस करना है। सो आई एम नॉट गेसिंग दी सो मेनी वेरिएबल्स, द डिमांड, ग्लोबल डिमांड, कहीं चाइना में प्लांट आ गया एकदम प्राइस नीचे आ। सो अभी लास्ट मंथ देयर वाज अ केमिकल वी वर डिस्कसिंग, price was 6 months when the company started the plant was $77 and it is $9. Do you think when the company could not predict, an analyst like me or us team can predict it? So it is different from a fundamental investing strategy where we just focus on the event. So दो ड्राइवर हैं इस परफॉर्मेंस के, एक है कॉर्पोरेट इवेंट जो मैंने आपको बताया, कंपनी की अनाउंसमेंट आएगी जिसपे हमें करना है, एनालाइज करना है, और उसके बाद बफेटोलॉजी। व्हाई वी से बफेटोलॉजी? कि कंपनी में कई बार मैनेजमेंट्स, एज वी नो हाउ मैनेजमेंट्स आर स्पेशली इन इंडिया, वी ऑल्सो अप्लाई अ फंडामेंटल चेक। तो फर्स्ट लेयर हो गई इवेंट, सेकेंड फंडामेंटल चेक हो गया कि कहीं कोई मैनेजमेंट इज नॉट प्लेइंग एनी हैंकी पेंकी विद द इन्वेस्टर्स। सो वी विल अप्लाई अवर फंडामेंटल सैनिटी चेक टू मेक श्योर कि we are on the right side. This returns from this strategy किसी और से कोरिलेट नहीं करते हैं, उनको मार्केट से कोई मतलब नहीं है। शॉर्ट टर्म हो सकता है, कहीं बॉम्ब गिर गया तो उस दिन 10%, बट क्योंकि मेरा इवेंट है, क्योंकि बायबैक है, वो स्टॉक ऊपर जाएगा अपने प्राइस पे। हाँ, अगर मार्केट 50% ऊपर गई, बट वो स्टॉक वहीं पे रहेगा जो उसकी प्रेडिक्टेबल रिटर्न थी। तो ये अनकोरिलेटेड रिटर्न है, इसमें अनकोरिलेटेड अदर पोर्टफोलियोज के साथ है, कोई बहुत ही कम कोरिलेशन है। व्हाट इज द रिस्क? यू नो, एवरीबडी सेज इक्विटी मार्केट है, कुछ तो रिस्क होगा, ऐसे कैसे हो सकता है रिस्क ना हो, प्रेडिक्टेबल है, लो रिस्क है, रिटर्न भी अच्छे हैं, वी विल शेयर द रिटर्न्स। रिस्क इज द टाइमलाइन। मैंने सोचा था 6 महीने में ही आएगा, ये आया 1 साल में। तो जो आपकी IRR है वो आपकी चेंज हो गई। दैट्स द ओनली थिंग। So these are some of the important characteristics of special situation. One time impact है, one time transformational event है, जिससे कंपनी का अर्निंग्स पूरा चेंज हो जाता है, कंपनीज की पूरी पिक्चर चेंज हो जाती है। और they are very high conviction because we know what is going to happen. And lot of times churn in promoters, change in the capital structure, balance sheet में कुछ हुआ, that creates humongous returns, बहुत रिटर्न्स बनते हैं, बट लोग उसको आइडेंटिफाई नहीं करते। अगर आप उसको 5 साल 10 साल पूरा राइड करें कंपनी के साथ, द रिटर्न्स कैन बी ह्यूमंगस। जैसा मैंने बताया, रिस्क इज द रेगुलेटरी अप्रूवल एंड टाइमलाइन। बहुत सारे लोग दे क्वेश्चन अस कि क्या ये अपॉर्चुनिटीज स्केलेबल हैं, क्या ये आपको साल में मिलती हैं? वी हैव एनफ अपॉर्चुनिटीज, एंड ट्रस्ट मी, in the last 5 years we have been running this PMS, close to 5 years, we have always been short of capital.
हमें लगता है अपॉर्चुनिटीज ज्यादा हैं, हमारे पास कैपिटल कम है। और वो कैपिटल कम इसलिए क्योंकि हमने लगा दिया, जब तक वो इवेंट नहीं होगा तब तक हम उसको बेचेंगे नहीं। अब कोई और इवेंट आ गया तो आप बताएं क्या करें। सो वी नीड मोर कैपिटल। जो मैंने लास्ट पॉइंट बताया कि कोरिलेशन बहुत कम है इसका, और इसमें हम दो तरह के मार्केट में रिस्क होते हैं, एक सिस्टमैटिक और अनसिस्टमैटिक। अनसिस्टमैटिक रिस्क आप लोग डाइवर्सिफिकेशन से कर लेते हैं, वो हम भी 15-17 स्टॉक लेंगे, डाइवर्सिफाई हो गया पोर्टफोलियो। बट जो सिस्टमैटिक रिस्क है कि वो रशिया ने कहीं वो बॉम्ब गिरा दिया या यूएस की इंटरेस्ट रेट ऊपर चली गई, मैं सच बताऊं तो फेड के गवर्नर को भी आइडिया नहीं है कहां जाएगी, गोल्डमैन सैक्स को भी नहीं है। वो करते रहते हैं, 25 पैसे इधर उधर हो जाता है तो वो सोचते हैं कभी ठीक है कभी गलत है। सो दिस स्ट्रेटजी में आपको ये सब सोचने की जरूरत ही नहीं है, बिकॉज देर इज अ इवेंट विच इज स्पेसिफिक टू द कंपनी। कुछ भी बाहर हो रहा है, इट विल नॉट अल्टर योर रिटर्न्स सिग्निफिकेंटली। सो क्योंकि ये रिसर्च थॉट प्रोसेस ऐसा है, इसमें हम सारी नॉइज बाहर की जितनी भी हैं वो सब फिल्टर आउट करके वी आर जस्ट ट्राइंग टू बिल्ड द पोर्टफोलियो विच इज अनकोरिलेटेड। तो इस प्रोसेस से जो स्टॉक्स निकल के आते हैं वो भी कंप्लीटली डिफरेंट हैं। अगर सपोज करिए आपके पास म्यूचुअल फंड पोर्टफोलियो है किसी क्लाइंट के पास, उसके अगर आप टॉप लार्ज कैप लें या मिड कैप लें तो जो टॉप देयर विल बी अ 60% ओवरलैप। सबके पास एचडीएफसी होगा, सबके पास इन्फोसिस होगा, सबके पास एचडीएफसी बैंक होगा। तो होता क्या है, जब मार्केट गिरी या इन्फोसिस आया तो सारे पोर्टफोलियोज इक्वली इंपैक्ट होते हैं। ये पोर्टफोलियो ऐसा है जो अनकोरिलेटेड है, जो म्यूचुअल फंड या बाकी पीएमएस वालों से भी डिफरेंशियल है, डिफरेंट है, और इसके स्टॉक्स भी डिफरेंट होंगे। So I will show you just in terms when I talk to about the returns, I will show you. स्टॉक्स तो वही होंगे जो मार्केट में है, बट आपको मैं एक बार अभी दिखाता हूँ टॉप 5 होल्डिंग्स, और उसमें एक एग्जांपल भी दूंगा जो आज का ही है। दिस इज अगेन प्रिडिक्टेबल, अनकोरिलेटेड, वन टाइम, स्केलेबल, लोअर रिस्क स्ट्रेटेजी। फिल्ट्रेशन प्रोसेस हमारा कैसा है बेसिकली, so that we can filter the noise. I think most of it I have covered. These are our top 5 holdings. Sorry sir if I am blocking you. Escorts, Z, Netco Pharma, Piramal Enterprises, Tata Motors. टाटा मोटर्स मैंने तब खरीदा था जब कंपनी का 7,500 करोड़ का लॉस आया था। आज की मार्केट फ्लैट थी, बहुत सारी ब्रेथ नेगेटिव थी अगर आपने देखा होगा। पिरामल इंटरप्राइजेज वाज अप 13%, टोटली अनकोरिलेटेड विद द मार्केट एज आई एम सेइंग, क्योंकि उसमें इवेंट था जो आज हुआ, जो सबके व्हाट्सएप ग्रुप में आया होगा कि उन्होंने अपना श्रीराम फाइनेंस का स्टेक बेचा। वो बेचना ही था, मेरे को नहीं पता था, ऐसा नहीं है कि मैं इनसाइडर हूं, वो तो उनकी प्रेजेंटेशन में दिया है, उनके एनालिस्ट कॉल में दिया है। तो इसमें फर्क क्या है, सिर्फ उसका मार्केट इंपैक्ट क्या होगा वो सोचने वाली बात है, उसका क्या इंपैक्ट होगा। तो आज सारे पोर्टफोलियोज मैक्सिमम डाउन होंगे, हमारा पोर्टफोलियो शुड बी अप एंड वी हैव अ सिग्निफिकेंट पोजीशन देयर। So there is only, so we look for multiple events, sir. This was one event. Yeah. Sir, when we bought it, as I said, the day we bought it, we have sold some, but still EV में you will see, our prediction is we will see here, and they have already created a separate EV where they have raised money. Netco में there is a very beautiful special situation. So these are our returns, sir, you were asking. So if you see since inception, I think if you ask me, am I happy with these returns? The answer is नहीं, हमें इससे ज्यादा करना चाहिए था। इसमें एक दो पोजीशन जो अभी भी हम होल्ड करते हैं, जिसमें मुझे पूरा कॉन्फिडेंस है अभी भी, वो इवेंट प्ले आउट नहीं हुए हैं। बट अगर आप देखें तो सिंस इंसेप्शन 3 ईयर, 2 ईयर, 1 ईयर, द अल्फा इज डिसेंट एनफ। आई वुड नॉट से क्या ज्यादा है क्या कम है, बट जो हम रिस्क ले रहे हैं वो बहुत लिमिटेड रिस्क ले रहे हैं ऑन बिहाफ ऑफ द इन्वेस्टर्स, और उसके बाद हम ये स्टैंडर्ड डेविएशन के साथ वी आर जनरेटिंग दीज रिटर्न्स। आई वांट टू ऐड हियर कि यहाँ पे
पूरे पोर्टफोलियो में माई इंटरेस्ट आर अलाइंड विद द पोर्टफोलियो एंड क्लोज टू 10% ऑफ द पोर्टफोलियो इज माई मनी। सर स्पेकुलेशन हम नहीं करते हैं, ये मान के चलिए सीधा सीधा 4,500 करोड़ की जो डेड इन्वेस्टमेंट थी पिरामल की बुक्स में, वो 4,500 करोड़ की हटके 4,500 कैश आ गया। 4,500 करोड़ पे अगर मैं 15% भी आरओई बनाऊं तो 700 करोड़ का प्रॉफिट इंक्रीज हो गया। इसको मैं लेवरेज करूंगा 3x तो मैं 15,000 करोड़ की बुक्स लेंडिंग कर सकता हूं। छोटा, जस्ट इन वन सेंटेंस। जो मार्केट को पता था, बट मार्केट क्या करती है, जब तक होता नहीं है तब तक रियलाइज नहीं करती है। मार्केट इज वेरी शॉर्ट टर्म फोकस्ड। कल क्या होगा, ये कब आएगा, अरे 3 महीने से तो आ नहीं रहा, नहीं, वही नॉइज है। जैसा मैंने स्टार्ट किया, हम कहते हैं नहीं, हमारा पॉइंट टू पॉइंट 1 साल है, 1 साल में होगा, हाँ होगा। 1 साल में 30% रिटर्न बनेंगे, हाँ बनेंगे। नहीं, कब बनेंगे ये बता, किस महीने बनेंगे। आई डोंट नॉट हैव द आंसर सर। कब होगा, क्या होगा। आप सोचो, अगर मैं कब चंडीगढ़ जब फ्लाइट यहाँ जब कल आया, मुझे नहीं पता था कि आज श्री राम का स्टेक हो रहा है, सेल हो रहा है। लास्ट वीक ये दूसरे पी इन्वेस्टर ने बेचा है। सो वी नेवर थॉट कि इतनी जल्दी हो जाएगा। द मार्केट विल अब्सॉर्ब सो मच लिक्विडिटी फॉर श्री राम। सो टाइमिंग इज अनसर्टेन, बट द वैल्यूज, पॉइंट टू पॉइंट वैल्यूज आर वेरी सर्टेन। These are month returns. I think investment philosophy well documented है, small steps है, we do with lot of conviction. Market price नीचे आ जाए किसी चीज का और हमारा इवेंट नहीं प्ले हुआ, we will not sell it. कोई stop loss नहीं है, rather we will buy it more. And that reflects the strong conviction we have in our ideas. So our mantra is actually, even though this topic, before this topic is avoid the noise in the markets and just focus on the fundamentals. The returns will follow. हम returns chase नहीं करते, returns तो अपने आप बन जाते हैं। हमें सिर्फ ये फोकस करना था श्रीराम का स्टेक बिकेगा नहीं बिकेगा, रिटर्न्स तो अपने आप आएंगे। हमें थोड़ी पता था 13% बढ़ जाएगा, हो सकता है 3% बढ़ता, बट देयर इज ट्रिमेंडस वैल्यू, देयर इज अ बिग गैप बिटवीन वैल्यू और जो करंट प्राइस है। इसकी वैल्यू इतनी होनी चाहिए, इसका प्राइस इतना है, बहुत गैप है, तो कुछ तो फिल होगा ना। और मैनेजमेंट के लिए कुछ ना कुछ कैटलिस्ट होना चाहिए। अगर किसी ने साइंस अगर हमारे यहाँ याद हो तो कैटलिस्ट एक ऐसी चीज होती है जो रेट ऑफ रिएक्शन को बढ़ा देती है। वो हम कैटलिस्ट देखते हैं कि क्या चीज हमारी रिटर्न को बढ़ाएगी, किसमें जल्दी होगा ताकि मेरी आईआरआर बढ़ सके। सो इज द मैनेजमेंट टेकिंग एनफ एफर्ट्स? बायबैक इज अ वन वे। Total at Capgrow level is 165 plus something, 165 crores. So sustainability, resilience, we look for management integrity, I think corporate governance, and we make sure that second layer, which I said is the Buffettology layer, we stick to that. Lot of companies ने कुछ plants बेचे, पैसा आया, but shareholder minority को नहीं दिया, and we will not invest in such companies. बहुत सारी कंपनीज हम कहते हैं स्ट्रक्चरल स्टैटिस्टिकल इम्परफेक्शंस। अभी हमने एक कंपनी खरीदी जहां पे कंपनी की बुक्स पे कैश उसकी मार्केट कैप से ज्यादा है और बिजनेस भी है। सो वी कॉल देम एज स्टैटिस्टिकल इम्परफेक्शन, वी आर गिवन दैट वर्ड, वेयर द रिटर्न्स इवेंचुअली विल कम। 2 साल में आए, बट 2 साल में 50% आ जाएगा और वो रिटर्न 1 महीने में ही आता है। Moat, these rest of the things you all are aware. Just process custodian Kotak, financial accounting is Kotak Mahindra Bank. Risk management, as you would say, we don't invest in small caps unless management हमें liquidity देगी। अगर management ही मेरा stock buyback कर लेगी तो मुझे कोई चिंता नहीं है liquidity की, फिर मैं market में खेल सकता हूँ। Transparency, we have one philosophy, HIT, we call it honesty, integrity, transparency. This we expect, honesty भी, integrity भी और transparency भी। जिस कंपनीज में इन्वेस्ट करते हैं, जिस वेंडर्स के साथ डील करते हैं, this is our philosophy. We will not compromise on any one of our principles, and this has helped us, come here. This is a disclaimer in terms of the returns, which is, SEBI ने कहा है TWRR, so we are also following everything. Thank you.
I did not take too much of time. Thank you, sir, and thank you everybody. You guys coming on a evening. Really appreciate all of you coming in. Thank you. Many, many thanks to Mr. Arun Malhotra.